So what's up guys, I am back to Amnor Park and my friend अबे तो गाइस हम लोग आए हुए हैं पार्क में। यहाँ पे पानी किचिर किचिर कुचूर कहाँ का है, हम चलते हैं उधर दूसरे साइड में। तो गाइस हम लोग 4 दोस्त आए हैं। अबे किधर है कलवर है? यस। तो यहाँ पे दुकान भी है और यहाँ पे बहुत सारे लोग पब्लिक आए हुए हैं और यहाँ पे झरना जैसे अंदर में तालाब है बीच में। चलिए हम आपको आगे वीडियो में दिखाते हैं, बने रहिए हमारे साथ। तो हम लोग अभी दुकान पे आए हुए हैं, यहाँ पे दुकान है और यह हमारे दोस्त फ्रेंड लोग ले रहा है कुछ। कोई सब कुरकुरे खाएगा एक एक। तो ये गाइस पार्क है, अमनौर पार्क। हम लोग आए हैं देवनी बाज़ार से, काफ़ी मेहनत मशक्क़त के चल गए। उसके बाद हम लोग यहाँ इस मंजिल पे इस पार्क में पहुँचे हैं। तो अभी और अंदर का रास्ता पार्क दिखाएंगे। अंदर में तालाब है, वहाँ पे वो झरना जैसा पानी गिर रहा है, वो अंदर में लगा हुआ है, अंदर ही में तालाब है। और यहाँ पे सब बहुत सारे लोग पब्लिक आए हुए हैं। चलिए देखते हैं आगे भी। गाइस फाइनल हम लोग मार्केटिंग कर चुके हैं और यहाँ पे हम लोग एक एक स्टिंग लिया है और दिखाओ स्टिंग दिखाओ। बाकी है यार, रोको अभी बाकी पार करने दो। तो यहाँ पे कुछ लोग मिल गए थे हमारे वीडियो बनाने के लिए, हमारे फॉलोअर्स। और हम लोग यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वीडियो लगा हुआ है, वहाँ पे सब काफ़ी लोग आए। हम लोग 4 फ्रेंड, स्टिंग और ये चिप्स। तो गाइस हम लोग यहाँ पे स्टिंग पार्टी कर रहे हैं और चिप्स खा रहे हैं बीच में, और अरिया पे स्टिंग है। अभी हम लोग आगे आगे देखिए, दिखाते हम क्या हैं, बने रहिए हमारे साथ वीडियो। जैसे झरना, अभी हम लोग आ चुके हैं झरने के पास और यहाँ पे कुछ भाई लोग आए जो एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पे भाई लोग आए एंजॉय कर रहे हैं। तो भाई लोग के साथ दोस्ती हो गया है और ये हम लोग 4 भाई करेंगे सगरो तबाही। चलो अभी घूमते हैं पूरा, चारों ओर चक्कर लगाएंगे। तो आ जाओ, चलो और पैक आओ। तो यहाँ पे झरने जैसे ये क्या है देखते हैं। इसके पीछे ये पत्थर है,